रेवोल्यूशनरी फार्मर पर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे गाय भैंस को अक्सर मौसम परिवर्तन के दौरान ठंड लग जाती है। आप देखते हैं कि आपका पशु ठंड लगने पर बुखार हो जाता है तो पशु संकेत देता है, गाय भैंस संकेत देने लग जाती है, वह अजीब सा व्यवहार करती है, पशु चारा भी कम खाता है, कोई कोई पशु तो बिल्कुल चारा छोड़ जाता है, जुगाली भी पशु कम करता है, पशु का दूध उत्पादन भी कम हो जाता है, पशु शरीर से भी कमज़ोर हो जाता है, पशु की नाक से पानी टपकने लग जाता है, उसकी नाक से बिल्कुल लंबे लंबे पानी के रेशे गिरने लग जाते हैं, गाय भैंस बिल्कुल उदास हो जाती है और उसके कान हमेशा अपने मालिक की तरफ खड़े हो जाते हैं। वह बार बार चाहती है कि उसका मालिक उसके पास आए, आप उसके पास जाएं। तो ऐसे में आप देख सकते हैं अदरक इसको बोलते हैं, जिंजर, इसकी मात्रा आपको 150 ग्राम मात्रा लेनी है। 150 ग्राम यहाँ पर आपको अदरक लेनी है और इसको अच्छी प्रकार से बारीक कूट करके ये देख सकते हैं काढ़ा तैयार किया गया है। यहाँ पर इस काढ़े को अच्छी प्रकार से उबाल लेना है, बिल्कुल अच्छी प्रकार से। जब ये खौल जाए तो इसको आपने हल्का गुनगुना, जिसमें आप उंगली डुबो करके चेक करें कि यह आपकी उंगली सहन कर सकती है, इतने गुनगुने में आपको देख सकते हैं 250 ग्राम शहद आपको यहाँ पर मिला लेना। अदरक और जो शहद होता है वो आपकी गाय भैंस की जो छाती के अंदर, चेस्ट के अंदर जो बलगम बन गया है, जो जुकाम बन गया है, कफ बन गया है, उसको बनने से रोकेगा, वह और ज़्यादा समस्या नहीं बढ़ेगी। और इसको जो बन चुका है शरीर के अंदर कफ, उसको बाहर निकालने के लिए आपको जो ट्रीटमेंट करना, वीडियो आप पूरा देखते रहिए। हमारे जो हरियाणा में देसी नुस्खा आजमाया जाता है पशु की रीढ़ की हड्डी के ऊपर, ये देख सकते हैं राख इसको बोलते हैं। जब आप चूल्हा जलाते हैं और रोटी बनाने के बाद, खाना पका लेने के बाद जो राख बच जाती है, गोबर की जो राख होती है, वो यहाँ पर प्रयोग करनी है। गौ माता के गोबर के कंडों से जो राख बन जाती है, पशु की रीढ़ की हड्डी के ऊपर इसकी अच्छी प्रकार से मालिश करनी है। इससे पशु के अंदर गर्मी उत्पन्न होगी। गाभिन पशु के लिए यह बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। यदि आप गाभिन भैंस के ऊपर ऐसा फार्मूला आजमा देती है तो उसका बच्चा बाहर गिर जाएगा, गर्भपात हो जाएगा, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा गर्म फार्मूले आते हैं। इसके साथ में आप सूखी हल्दी ले लें, यहाँ पर 1 से 2 गांठ सूखी हल्दी अंगारे के ऊपर रख के और अपने पशु को उसकी जो सुगंध होती है वो उसको सूंघाएं, तो आपके पशु की नाक से बिल्कुल जो उसके अंदर बलगम कफ बन गया है वो पूरी तरीके से बाहर निकल जाएगा। इसके साथ में यहाँ पर देख सकते हैं आप सिंधा नमक इसको बोलते हैं, रॉक साल्ट के नाम से यह जाना जाता है। आजकल यह बड़ी मुश्किल से मिलता है क्योंकि पाकिस्तान और भारत के जो रिश्ते कुछ दिनों से ख़राब चल रहे हैं, जिसके कारण पाकिस्तान हमें लाल नमक नहीं भेज रहा है, सिंधा नमक नहीं भेज रहा है। यदि आपको यह मिल जाता है तो आपको 100 से 150 ग्राम इसकी मात्रा लेनी है। और ये देख सकते हैं यहाँ पर हल्दी इसको बोलते हैं, हल्दी शुद्ध आपको लेनी है। हल्दी टर्मरिक पाउडर 150 ग्राम 150 की मात्रा में आपको यहाँ पर लेना है और गाय भैंस की रीढ़ की हड्डी के ऊपर से अच्छी प्रकार से मालिश कर देनी है। आप राख और हल्दी नमक के फार्मूले में से, दोनों में से कोई एक फार्मूला आजमा सकते हैं। उसके बाद आपको इसके ऊपर अच्छी प्रकार से कपड़ा ढक देना है। जो बोरी होती है, जो पटसन की बोरियां होती हैं, जिसमें आप पशु के लिए बाट बंटा लेकर के आते हैं, बिनोला लेकर के आते हैं, वो बोरियों से पशु के शरीर को अच्छी प्रकार से ढक देना है 3 से 4 घंटे के लिए। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर, ये देख सकते हैं बिल्कुल यहाँ पर आप क्लियर देख सकते हैं गाय भैंस के रीढ़ की हड्डी से पसीना निकल रहा है। इन पसीने के दौरान आपको पानी नहीं पिलाना चाहिए, ये सावधानी आपको बरतनी चाहिए। यदि गाय भैंस को बुखार होगा तो 100% पसीना निकलेगा और आप 1 से 2 दिन तक पशु को फिर नहलाएं ना। जब यह पसीना पूरी तरीके से निकल जाए 2 से 3 बार के ट्रीटमेंट में और आप पशु को शहद पिला दें तो कफ भी बनना बंद हो जाएगा और पसीना के जरिए बुखार निकल जाएगा। उसके बाद आप प्रतिदिन अपने पशु को नहला भी सकते हैं और देख सकते हैं बड़ा ही पशु खुश हो जाता है और अच्छी प्रकार से अचलगाती देवती का विकास करता है और देख सकते हैं भरपूर दूध देता है और बच्चा भी बड़े ही खुश होकर दूध पी रहा है। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें क्योंकि यह फार्मूला 110% सटीक फार्मूला है। हमारी भैंस बहुत ज़्यादा सीरियस हो गई थी और यह बिल्कुल ठीक हो चुकी है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय गौ माता दोस्तों।